अगर आज हम इस परिंदे के बच्चे को ना बचाते तो पता नहीं इसके साथ क्या होता। आज के मिनी व्लॉग में मैं और फजल आ जाते हैं सुबह सुबह सेटअप पे। इस प्लेट के अंदर कुछ गंद मचा हुआ था जिसमें कीड़े लगे हुए थे, वो उठा के हमने मुर्गी को डाल दिया। मुर्गी से खुशी से खाने पड़ गई। कुछ दिन पहले मैंने आपको मैना के बच्चे दिखाए थे, आज उसके मैना के बच्चे बिखर चुके थे, तो इनको मैं उठा के घोंसले में रख रहा था। एक मेरे हाथ में लगा और मैंने इसको उठा के घोंसले में रख दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इनको अपने नेस्ट में रख दिया, ये खुशी से रहेंगे। फिर मैं बाग में आया हुआ था, ये बच्चा मेरे पास आता है, कहता है मैना का बच्चा बाहर आया हुआ है। मुझे तो इस चीज की हैरानी हो रही थी, ये वहाँ से इतना ज्यादा उड़ के कैसे आया और इस दरख्त पे आके बैठ गया। मैंने इस बच्चे को कहा जाओ ऊपर चढ़ जाओ और इसको पकड़ा। जब ये करीब गया तो इसने जंप लगा दिया और ये नीचे गिर गया। आखिरकार थोड़ी देर बाद ये मैना का बच्चा मेरे पास पकड़ के आता है, तो मुझे ऐसे लग रहा है जैसे ये भूखा। अब हमारी जिम्मेदारी है इसको अपने नेस्ट में रखने की। अभी इसके ताजा ताजा पर आए हैं ना, ये उधर से उड़ के